ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا لائق احترام صدر مجلس محترم علماء کرام بزرگوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام حمد و صلات کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے دو آیتیں پڑھ کر سنائی جن آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کا تذکرہ فرمایا پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق کا تذکرہ فرمایا اللہ نے کہا انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ہم نے آپ کو رسول بنا کر بھیجا ہے ہم نے آپ کو بھیجا ہے تو سب سے پہلے تو آپ کو گواہ بنا کر بھیجا ہے آپ توحید کی گواہی دیتے ہیں آپ اپنی امت پر گواہ ہیں کہ آپ نے حق بات انسانوں تک پہنچا دی سارے انسانوں پہ حجت آپ نے قائم کی آپ اس بات پر گواہ ہیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی روز قیامت پچھلی امتوں اور ان کے انبیاء کے درمیان بھی گواہ بنا کر پیش کرے گا کہ ہر نبی نے اپنی امت پر اپنی ذمہ داری جو عائد ہوتی تھی امت کے سلسلے میں اس کو ہر نبی نے ادا کیا اس کی بھی آپ گواہی دیں گے آپ گواہ ہیں سچائی کے ماضی حال اور مستقبل کی جو بھی سچائیاں تھیں ان کے گواہ بنا کر اللہ نے آپ کو بھیجا ہے اب آپ کا کام کیا ہے کہ مبشر و نذیرا آپ یہ گواہی دیتے ہیں تو گواہی کے ساتھ خوشخبری بھی سناتے ہیں اور لوگوں کو ڈراتے بھی ہیں ان گواہیوں کی سچائی کو جان لینے کے بعد جو قبول کرتے ہیں ان کو خوشخبری سناتے ہیں اور جو لوگ قبول نہیں کرتے جو لوگ ٹھکراتے ہیں ان کو آپ ڈراتے ہیں آپ مبشر بشیر بھی ہیں آپ نذیر بھی ہیں ڈرانے والے بھی ہیں ان تین کلمات میں حقیقت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پورے مشن کا اللہ تعالیٰ نے مختصراً تذکرہ کر دیا یعنی جو ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دے کر بھیجی جو آپ نے ذمہ داری نبھائی اس پوری ذمہ داری کا خلاصہ اللہ تعالیٰ نے ان آیت کے ٹکڑے میں بیان کر دیا دوسرے الفاظ میں یوں کہیے اللہ نے پہلے یہ بتایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے کیا ہیں انسانیت کے لیے کیا ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت انسانوں کے درمیان کیا ہے یہ اتنی عظیم ہستی ہے کہ آدم سے لے کر آخری انسان تک روز قیامت جب روز محشر اللہ کے سامنے کھڑے رہیں گے حق و باطل کا فیصلہ ہوگا توحید و شرک کی بنیاد پہ جنت اور جہنم کے معاملات طے ہوں گے کفر و اسلام کی بنیاد پر نجات پانے والے ہلاک ہونے والوں کا فیصلہ ہوگا ایسے موقع پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے گواہ بن کر اگر کوئی آئیں گے تو یہ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے دوسرے الفاظ میں یوں کہیے کہ اللہ نے یوں کہہ دیا کہ نبی جو ہے وہ محسن انسانیت ہے نبی محسن ہے ساری انسانیت کے آدم سے لے کر آخری انسان تک کہ محسن اللہ تعالیٰ نے آپ کو بنا کر بھیجا ہے
अब इस आयत के बाद अगली आयत में अल्लाह ताला ने यह कहा कि अब इस नबी के साथ हमारा मामला, इंसानों का मामला, मुसलमानों का मामला कैसे होना चाहिए। कहा लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिहि व तुअज़्ज़िरूहु व तुतक़ीहू व तुसब्बिहूहु बुकरतन व असीला। अल्लाह ने कहा सबसे पहले तो अल्लाह और उसके रसूल पे ईमान लाओ। इस नबी की इन एहसानात का बदला चुकाने का तरीका यह है कि सबसे पहले तो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ, फिर नबी की मदद करो और उनका एहतराम करो, और अल्लाह तबारक व तआला की सुबह शाम बाकी बयान किया करो। नबी की मदद करो, उनका साथ दो, उनके साथ खड़े रहो। लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही व तुअज़्ज़िरू व तुतक़ीहू, और नबी का एहतराम करो, उनकी तकरीब करो, उनकी इज्जत का ख्याल रखा करो, और अल्लाह ताला के लिए सुबह शाम अल्लाह तबारक व ताला की पाकी बयान किया करो। हाजिरी गिरामी, ये जो दो आयतें हैं ये यूं समझिए कि इस्लामी शरीयत का एक पूरा निजाम है कि हमेशा तरफ़ैन की बात करता है। इस्लाम में हमेशा बीवी और मियां की बात आती है तो बीवी को ये बताता है कि तुम्हें हक क्या मिलेगा और ये बताता है कि तुम्हें क्या क्या हक अदा करना पड़ेगा। यही बात अल्लाह ताला सब के बारे में, हर इंसान के बारे में यही मामला आपको शरीयत में नजर आएगा कि तुम्हें अल्लाह ताला की तरफ से क्या क्या जमानतें मिलेंगी, फवाइद मिलेंगे, क्या क्या एडवांटेजेस तुम्हें मिलेंगे, ये भी बताएंगे, और फिर ये भी बताएंगे कि तुम्हें क्या क्या करना पड़ेगा। इन आयतों ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक हम मुसलमानों की, हम इंसानों की जिम्मेदारियों में से बुनियादी दो जिम्मेदारियों को अल्लाह ताला ने याद दिलाया, बल्कि तीन का ये, पहले ईमान लाओ, फिर उनके साथी बन जाओ, मुआविन और मददगार बन जाओ, और तीसरी बात अल्लाह ने कही उनकी इज्जत, उनका एहतराम, उनका तकद्दस, उनका मुकाम और उनकी जो हैसियत है उसका लिहाज रखा करो। भाइयों, इस आयत के इस तीसरे टुकड़े ही से मुताल्लिक मेरा उर्वान है कि इस दुनिया के अंदर इस्लाम ने सारी इंसानियत को एक सबक पढ़ाया है। ईमान लाते हो तो नबी की मोहब्बत में, नबी अलैहिस्सलाम के जो एहसानात हैं इन एहसानात में मुसलमान की हैसियत से तुम उनकी इज्जत करो, और अगर ईमान नहीं भी लाते हो तो ये तुम अपने हक में फैसला कर रहे हो, लेकिन इसके बावजूद नबी नबी की हैसियत से तुम काफिर होकर भी तुम्हारे एहतराम के मुस्तहिक, तुम्हें इजाजत नहीं है कि तुम काफिर हो तो जो चाहे कहो। तुम मुसलमान हो तो मुसलमान तो इज्जत करेगा ही, उसको करना ही है, लेकिन अगर तुम गैर मुस्लिम भी हो, इसलिए कि नबी सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं सबके लिए आए, तो बदले में मामला भी सबकी तरफ से होना चाहिए कि नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत और तकरीम का मामला पूरी इंसानियत की जिम्मेदारी बन जाती है। इसीलिए सबसे पहले मसला हम यही साफ कर देते हैं कि हमारी नजर में नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत और तकरीम का मामला ये मुसलमानों के अंदर का मामला नहीं है, ये पूरी इंसानियत का मामला है। इसीलिए हम ये मानते हैं हमारे ईमान का हिस्सा है। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही नहीं, जितने भी अंबिया और रसूल गुजरे, हजरत ईसा हो, हजरत मूसा हो, या उनसे पहले जितने अंबिया के नाम मालूम है वो, और जिनके नाम नहीं बताए गए, वाकियात नहीं बताए गए, अंबिया की इज्जत और तकरीम करना हम सब के दीन और ईमान का हिस्सा है, और किसी भी नबी के साथ गुस्ताखी को एक मुसलमान जुर्म समझता है। इसीलिए इस दुनिया की यह सबसे बड़ी सच्चाई है कि मुसलमान ही इस दुनिया के सबसे सही लोग हैं। इसकी एक बड़ी अलामत यह भी है, हर कौम वाला नबी को गाली देता है, मुसलमान कभी पलट कर कभी किसी नबी को बुरा भला नहीं कहता। वजह क्या है? वो सारे अंबिया की इज्जत और एहतराम की बात करता है। भाइयों, मैं जो पहली बात इस आयत से आपके सामने लेना चाहता हूं ये कि नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत करना, आपका एहतराम करना, आपके साथ गुफ्तगू या आपकी मौजूदगी के बाद, आपकी दुनिया से जाने के बाद आपका तज़किरा और आपके बारे में ज़बान अगर खोले तो आदमी मोहतात होकर ज़बान खोले। नबी अलैहिस्सलाम के बारे में ज़बान तो दूर की बात है, दिल में भी अगर किसी के दिल में जरा बराबर खोट पैदा हो, वो एक अच्छा मुसलमान तो दूर एक अच्छा इंसान नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? इसलिए कि इस नबी की सीरत अगर पढ़ोगे ना, इस नबी की सीरत अगर पढ़ोगे तुम दुश्मन भी होगे, मोहब्बत जरूर करोगे।
अल्लाह ने नबी को इतना प्यारा बनाया, ऐसी मिसाली शख्सियत बनाया है, तुम ईमान ना लाओ तुम्हें तौफीक ना मिले, तुम्हें तुम्हारी दुनिया अजीज लगे, दुनिया में तुम्हें बहुत सारी रुकावटें आए, तुम ईमान नहीं लाओगे। दुनिया में छूट अल्लाह ने दी है कि तुम ईमान लाओ, कुफ्र करो, अल्लाह के पास जाके हिसाब देना, इख्तियार यहां अल्लाह ने दिया है, तुम वो कर सकते हो। लेकिन नबी की शख्सियत को अल्लाह ने इतनी प्यारी शख्सियत बनाया है कि सलीमुल फितरत अगर तुम हो, इस नबी से तुम कभी नाराज नहीं हो सकते, इस नबी से कभी तुम नफरत नहीं कर सकते। वक्त इजाजत नहीं देता कि मैं आपके सामने ये बात तफसील में जाऊं कि गैर मुस्लिम भी अगर नबी की सीरत अगर पढ़ने पे आता है तो फिर वो नबी से मोहब्बत किए बिना नहीं रह सकता। भाइयों आगे भी बात आएगी, मैं यही जिक्र कर दूं, जब कभी नबी के साथ गुस्ताखी हो ना तो एक काम ये करो कि जो जाकर गाली दे बुरा भला कहे, नबी की सीरत की दो चार बातें उसको सुना दो, कहो जिसको गाली देते हो वो ऐसा था, जिसको तुम गाली दे रहे हो वो ऐसा था, उसकी जिंदगी ऐसी थी, उसके घर ऐसा था, उसकी गली मोहल्ले के मामलात ऐसे थे, उसकी खलवतें ऐसी थी, उसकी मजलिसें ऐसी थी। आप नबी की सीरत बयान करो, यकीन मानो अगर फितरत सलीमा पे बाकी होगा, अगर वो जहर आलूद नहीं हुआ होगा, वो नबी से नफरत नहीं कर पाएगा, उसकी तबीयत के खिलाफ होगा कि वो नबी से नफरत करे। इसीलिए इस्लाम की नजर में ये मामला सबसे पहले कि नबी की इहतराम और तौकीर का मामला इस्लाम की नजर में बहुत साफ मामला है कि ये इज्जत का मामला, ये तौकीर का मामला, ये एहतराम का मामला, ये तकरीम का मामला, इसमें गुस्ताखी का तस्वूर भी नहीं हो सकता, चे जाके कहीं गुस्ताखी हो सके। इस्लाम हम और आपको ये बात बताता है कि सबसे पहले हम यानी मुसलमान बहैसियत मुसलमान इस बात का ख्याल रखें कि जानते बूझते तो हम नहीं करेंगे, इसलिए कि मुसलमान है ना, मुसलमान अगर होगा तो जानते बूझते नबी की शान में कभी कोई गुस्ताखी का तस्वूर भी नहीं हो सकता। लेकिन इस्लाम ये हमें सिखाता है, मुसलमानों को हमें यह सिखाता है पहले नंबर पर कि देखो तुम अगर जानते पूछते संजीदगी से नहीं लेकिन जानते पूछते हंसी मजाक में भी नबी के साथ गुस्ताखी का जुर्म कर बैठते हो तो ये कुफर के दर्जे का काम है, ये पहले मुसलमान के हिस्से से तुम समझ लो। संजीदगी से नहीं, बेइज्जती करने के मकसद से नहीं, आपकी तौहीन करने के मकसद से नहीं, आपके साथ गुस्ताखी करने के मकसद से नहीं, हंसी मजाक में वक्त गुजारी के लिए भी अगर तुमने ऐसा काम किया, ऐसी बात कही जिससे नबी अलैहिस्सलाम की शख्सियत पे हर्फ आए तो इस्लाम की नजर में मजाक का ये मौजू नहीं है। और यहां मजाक मजाक पे नहीं महमूद किया जाएगा, यहां संजीदगी ही तब तसव्वुर की जाएगी। इसलिए एक मुसलमान की हैसियत से ये अदब ये सलीका ये सीखो कि तुम्हारे हंसी मजाक के मौजूआत में नबी को अंबिया को दीन की बातों को कुरान की आयतों को नहीं आना चाहिए। और अगर ऐसा हुआ तो तुम्हारे बाकी सारी जिंदगी के आमाल बर्बाद हो जाओगे, बर्बाद हो जाएंगे, तुम्हारा ईमान खत्म हो जाएगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जंगे तबूक में यह वाकया पेश आया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ जंगे तबूक के लिए निकले। कुछ मुनाफिकीन जो जाहिरी मुसलमान थे अंदरूनी तौर पर वैसे ही निफाक में मुब्तला थे साथ में निकल पड़े। एक जगह पड़ाव डाला तो पड़ाव डालने के बाद लोग अपनी अपनी मजलिसों में गुफ्तगू कर रहे थे तो एक मुनाफिक ने एक बात कही, उसने कहा कि हमारे जो लोग हैं ना, और इशारे में नाम नहीं लिया अल्लाह के नबी का, हमारे जो लोग हैं अल्लाह के नबी और आपके खास जो साथी सहाबा हैं उनका तज़किरा करते हुए कहने लगा कि बड़े पेटों हैं, यानी इनके पेट बहुत बड़े बड़े हैं, नऊज़ु बिल्लाह। एक और दूसरी बात का पेट तो बहुत है, खाते खूब है, लेकिन साथ में जब दुश्मनों का सामना होता है तो बड़े बुजदिल वाके होते हैं। देखो दुनिया की एक बहुत बड़ी खराबी क्या है मालूम क्या, फितरत से जब आदमी हट जाता है ना तो अपने ऐब दूसरों में तलाश करता है, ये आप अपने मुआशरे में देख सकते हैं। ये मुनाफिकों की सूरत हाल थी और ये मुनाफिक थे, ये अपने उलू अल्लाह के नबी और सहाबा की तरफ मंसूब कर रहे थे, ये गुस्ताखी थी अल्लाह के नबी के साथ, ये तौहीन थी नबी अलैहिस्सलाम की। इन लोगों को लगा कि हम आपस में मामला करके खत्म कर लेंगे। एक सहाबी ने वो सुन लिया, कहा तुम्हें मैं नहीं बख्शूंगा, नबी अलैहिस्सलाम को जाकर तुम्हारी खबर दूंगा। कबल इसके कि वो आके खबर देते अल्लाह ताला ने खबर दे दी, अल्लाह ताला ने आयत उतार दी, कहा यहदरुल मुनाफिकून अन तुनज़्ज़ल अलैहिम सूरतुन तुनब्बिकुहुम बिमा फी कुलूबिहिम,
ये मुनाफिक डरते हैं कि कोई ऐसी सूरत उतर ना आए जो इनके दिलों की बात आपको बता दे। कुल इस्तहज़िउ, अल्लाह के नबी कहिए इस्तहज़िउ, मजाक उड़ाते हो ना, मजाक उड़ाओ। इन्नल्लाह मुखरिजुम मा तहदरून, बच बच के, बचा बचा के, नजर बचा के, समातों से बच के, तन्हाइयों में, मजलिसों में मजाक उड़ाते हो, अल्लाह ताला तुम्हारी छुपाई जाने वाली सारी बातों को सरे बाजार आम करेगा। फिर अल्लाह ने कहा वले इन सअलता हूं, अल्लाह के नबी अगर आप इनसे पूछिए ये क्या माजरा था, क्या हुआ ये सब जो तुमने किया, लयकुलुन्ना इन्नमा कुन्ना नखुदु व नलअब, ये लोग कहेंगे कि नबी हम तो बस मजाक कर रहे थे, टाइम पास कर रहे थे, नखुदु व नलअब बातों में लगे हुए थे, खेलकूद की बात थी, कोई सीरियस नहीं थे हम, कि जो भी हमने कहा ना मजाक मजाक में कहा, वरना हम आपको ऐसा नहीं समझते, जो अल्फाज हमने कहे ये मजाक में थे, हम आपको ऐसा नहीं समझते। अल्लाह ताला ने कहा कुल, अल्लाह के नबी इनसे कहिए अबिल्लाही, क्या अल्लाह ताला के साथ, वो आयत ही और अल्लाह की आयतों के साथ, वो रसूल ही और उसके रसूल के साथ तस्तहज़िउन, मजाक करते हो, ला तअतज़िरू आज कोई उज़्र पेश मत करो, ला तअतज़िरू आज तुम्हारा कोई उज़्र कबूल नहीं किया जाएगा, क्या होगा, तुम बाद ईमानिकुम, तुम ईमान लाए भी थे तो आज इस मसले के बाद तुम्हारा वो ईमान भी काबिल कबूल नहीं, तुम्हारा वो ईमान जो जाहिरी था वो भी काबिल कबूल नहीं है, قد كفرتم بعد ایمانکم, अल्लाह ताला ने साफ तौर पे बता दिया। भाइयों सबसे पहला मसला तो आप ये समझ लें कि इस्लामी शरीयत की नजर में ये मामला इर्तिदाद का है, और ऐसा करने वाला आदमी मुर्तद होता है, बेदीन होता है, दायरे इस्लाम से खारिज हो जाता है। आपको मालूम है एक मलून ने ये मामला किया, एक मलून ने भी आप जानते हैं मौसू जो रखा गया, ये उरवान जो रखा गया, एक नालायक की वजह से ये सारी बात हुई, वो इतना अहम नहीं कि नाम ले उसका, लेकिन मैं एक बात उसके बारे में कहना चाहता हूं। वो कहता है कि उलमा ने, ये मौलवियों ने फतवा दे दे कि मुझे बाहर निकाला, तुम्हें किसी ने नहीं निकाला, तुमने जिस दिन नबी की शान में गुस्ताखी की, गुस्ताखी बाद में की, जिस दिन तुमने अपने दिल में नबी के लिए खोट पाया वहीं से तुम निकल गए, तुम्हें किसी ने निकाला नहीं है, तुम निकले हुए पहले ही से मुसलमानों के तुम्हें निकालने की जरूरत नहीं थी, तुम तो उसी दिन निकल गए जिस दिन तुम्हारे दिल में खोट आया था, किसी मुसलमान को, किसी आलिम को तुम्हारे बारे में फतवा देने की जरूरत नहीं, फतवा लोगों को बताने के लिए दिया जाता है कि इस आदमी का दर्जा और हैसियत क्या है, तुम्हारा दर्जा हम ही मुतय्यन करते, अल्लाह ने मुतय्यन कर दिया कि तुम्हारा नबी से जैसा रिश्ता, अल्लाह के पास तुम्हारा मुकाम वैसा, तुमने जिस दिन कहा उसी दिन तुम्हारा मामला खत्म हो गया। तो इस्लाम की नजर में जिस आदमी के दिल में नबी से मुतालिक गुस्ताखी का ये तसव्वुर आए और वो अज़्म करके बढ़ जाए आगे, जिस दिन उसने ज़बान खोल दी, जिस दिन उसने कोई इक़दाम कर लिया, वहीं से उसके ईमान का खातिमा हो गया। कद कफरतुम बादा ईमानिकुम, ये नहीं देखा जाएगा कि पिछले तुमने क्या कुछ किया है, तुम्हारी इस जुरत ने, इस गुस्ताखी ने तुम्हारे ऊपर कुफर की मोहर लगा दी। ये पहला मसला था। और इस्लाम की नजर में दूसरा मसला ये भी याद रखो, ये गुस्ताख अगर कोई नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करता है तो इस्लाम की नजर में ऐसे गुस्ताख की सजा कत्ल है, गुस्ताखे रसूल की सजा कत्ल है। क्यों? अहले इल्म ने लिखा अगर मुसलमान होकर इस्लाम में रहकर अगर गुस्ताखी करता है, गुस्ताखी करने के साथ एक तो मुर्तद हो जाता है और मुर्तद की सजा इस्लाम में कत्ल है, और दूसरा ये कि इसकी दोहरी सजा ये है कि नबी को बुरा भला कहना, नबी को गाली देना, ये नाकाबिले मुआफी जुर्म है, इसकी सजा भी कत्ल है। ये दोहरा दोहरे तौर पे कत्ल का मुस्तहिक होता है। एक मुसलमान होकर अगर गुस्ताखी करता है तो वो दोहरे तौर पे कत्ल का मुस्तहिक होता है, एक तो मुर्तद हुआ और दूसरा ये कि उसने नबी की शान में गुस्ताखी की, और नबी की शान में गुस्ताखी नाकाबिले मुआफी जुर्म है। ये बुनियादी बात अगर आपने समझ ली तो फिर अगली बात भी आपकी समझ में आ जाएगी कि इस्लाम की नजर में अगर कोई आदमी नबी अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी करता है हालत कुफर में रहकर, मुसलमान नहीं, हालत कुफर में नहीं, हालत कुफर में इस्लाम में नहीं है, कुफर की हालत में रहकर भी गुस्ताखी करता है, इस्लाम की नजर में उसकी सजा भी कत्ल है, उसकी सजा भी इस्लाम की नजर में कत्ल है। क्यों? बात वही है कि उस आदमी ने अगर मुसलमान होकर किया होता मुर्तद की वजह से कत्ल होता इर्तिदाद की वजह से, और दूसरी वजह नबी की शान में गुस्ताखी करने की वजह से कत्ल होता,
ये गैर मुस्लिम होने की वजह से हो सकता है, इर्तिदाद का मसला नहीं है, लेकिन फिर भी वो बात बाकी, नबी की शान में गुस्ताखी करना ये इस्लाम की नजर में कुफर के दर्जे का मामला ही नहीं, बल्कि ये ऐसा जुर्म है कि जिस जुर्म की सजा इस्लाम में कत्ल है। मैं यहां आपके सामने कुछ नजाकतें रखना चाहता हूं। बस लोग यहां मसले को समझने और समझाने से ज्यादा इस फिक्र में लगे रहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के गुस्ताख की सजा कत्ल है, अगर ये बयान करेंगे इस्लाम के बारे में लोग बदजन हो जाएंगे, इस्लाम के बारे में लोगों के अंदर इस्लाम बदनाम हो जाएगा, एक आदमी को अगर कोई भला बोल दिया तो जान से मार देंगे क्या? वो एक आदमी नहीं है, वो एक आदमी नहीं है, हमें 10 बार कहो कोई फर्क नहीं पड़ता, हमारे मां बाप को का कोई फर्क नहीं पड़ता, सारी कौम को गालियां तो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, और अगर नबी को बात नबी की शान में हल्की सी भी गुस्ताखी करोगे हमसे ज्यादा फर्क तुम्हें पड़ता, ये मसला तुम्हें समझना चाहिए। भाइयों इस मसले को मैं आपके सामने जरा अच्छे से खोल के रखना चाहता हूं। देखो एक बात याद रखो, ये जो बातें लोग आज करते हैं कि नबी शातिम रसूल रसूल को गाली देने वाले की सजा कत्ल नहीं है, तरीका क्या है किसी भी मसला? अब मैंने कहा नबी अलैहिस्सलाम को बुरा भला कहने यानी नबी की गुस्ताखी करने वाला गाली देने वाले की सजा कत्ल है, मैंने कहा तो तरीका क्या होना चाहिए? आप ये पूछें कि दलील क्या है, आप ये पूछें दलील क्या है, मैं आपको दलाइल दूंगा कि हाँ ये दलील है, ये दलील है, ये दलील है। और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, नबी की सजा नबी की शान में गुस्ताखी करने वाले की सजा कत्ल नहीं है, वो तो गैर मुस्लिम है, गैर मुस्लिम का तो शरीयत लागू नहीं होती, मुकल्लफ नहीं होता। ये सारी जब बातें कर मैं आज आपके सामने ये मसला साफ करता हूं कि इस्लाम की नजर में गैर मुस्लिम भी है तो उसकी सजा कत्ल ही है, और इसकी सजा कत्ल है इसके सबूत हमें और आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली सीरत से अमली जिंदगी से मिलते हैं। सुनन अबी दाऊद की रिवायत है, हजरत अली इब्ने अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में एक यहूदी औरत थी, मुसलमान नहीं यहूदी औरत थी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमेशा बुरा भला कहा करती थी, हमेशा बुरा भला कहा करती थी। एक आदमी ने उसका गला घोट कर मार दिया, खनाका उसका गला घोट कर मार दिया। अब इस्लाम का यह हुक्म है, याद रखें ना हक मुसलमान किसी गैर मुस्लिम को नहीं मार सकते, वो काफिर है, वो काफिर है, अल्लाह के पास जवाब देगा। ना हक किसी गैर मुस्लिम की जान मुसलमान नहीं ले सकता, इस्लाम की नजर में मसला बहुत साफ है। आप अपने पड़ोसी गैर मुस्लिम को मारेंगे अल्लाह के पास आप जवाब देंगे? अल्लाह के नबी ने यहां तक कहा अगर किसी ऐसे आदमी को गैर मुस्लिम को जिससे मुसलमानों का मुआहदा है अगर कोई आदमी नाहक कत्ल कर देता है तो ऐसे कत्ल करने वाले मुसलमान को जन्नत की खुशबू भी नहीं मिलेगी, हालांकि जन्नत की खुशबू 40 साल की मसाफत से मिलती है। इस्लाम की नजर में नाहक कत्ल नहीं हो सकता, गैर मुस्लिम का भी नहीं हो सकता इस्लाम की नजर में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मसला आया कि यहूदी खातून को मुसलमान ने मार दिया है, हजरत अली फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शरीयत का ज़ाबिता यह है कि गैर मुस्लिम को अगर मुआहदे वाली है तो उनकी दियत दी जाएगी, उनकी दियत दी जाएगी अगर उनका मुआहदा, मदीने में रहने वाले यहूदियों का मुसलमानों से मुआहदा था और इस मुआहदे की रूह से इस खातून को दियत दी जानी थी, लेकिन हजरत अली फरमाते कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहदा और दमा, अल्लाह के नबी ने उस औरत की कोई दियत नहीं दी, यानी अल्लाह के नबी ने यह कहा यह औरत मुस्तहिक कत्ल थी, अगर उसने मारा है तो मेरी व मुआफकत के बाद अब वो कत्ल जो है सही हुआ, अब उसके बाद उसको कोई दियत वगैरह नहीं दी जाएगी। मालूम क्या हुआ, एक यहूदी औरत ने नबी की शान में गुस्ताखी की तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके कत्ल किए जाने को मंजूर किया, बरकरार रखा, तो इससे मालूम हुआ कि गैर मुस्लिम भी अगर होगा गुस्ताखी करेगा तो मुस्तहिक सजा होगा, वो मुस्तहिक सजा होगा। दूसरा वाकिया इमाम अबू दाऊद ही की किताब से हजरत इब्ने अब्बास से मरवी, कहते हैं एक अंधा आदमी था, एक अंधा आदमी था, उसके पास एक लौंडी थी जिस लौंडी से उसकी 2 औलाद भी थी, वो औरत अपने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी किया करती थी। शारहीन ने लिखा है कि जो हदीस के सियाक से ये मालूम होता है कि ये औरत गैर मुस्लिमा थी, लौंडी के तौर पे एक मुसलमान अंधे मुसलमान के घर में रहती थी, उस औरत को इसने बार बार मना किया ये समझ करके गैर मुस्लिमा है, ये समझ करके जो नहीं जानती अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी मत करो, मना किया लेकिन वो औरत बाज नहीं आई।
एक दिन जब देखा उस औरत ने नबी अलैहिस्सलाम को बुरा भला कहना शुरू किया, तो इस अंधे आदमी ने छोटी सी एक तलवार घर में थी वो उठाई और उसके पेट पे रखी और अपना पूरा वजन उसके ऊपर डालकर वहीं उसको खत्म कर दिया, उस खातून को वहीं खत्म कर दिया। अब जब वहां खत्म कर दिया तो फिर खामोश हो गया, किसी को बताया नहीं कि मैंने ये किया। सुबह पता चला अल्लाह के नबी को कि एक औरत का कत्ल हो गया। अल्लाह के नबी ने मजलिस में ऐलान कर दिया, कहा कि मैं उस आदमी को हुक्म देता हूं जिसने ये कत्ल किया है कि वो खुद सामने आके इकरार करे किसने ये किया है। अंधा आदमी खड़ा हुआ, कहने लगा अल्लाह के नबी मैंने किया है। और फिर माजरा सारा सुनाया, कहा अल्लाह के नबी ये औरत आपको गाली देती थी, बुरा भला कहती थी, मैंने इसे पहली बार पे नहीं मारा, बार बार नसीहत की लेकिन फिर भी ये नहीं मानी, तो मैंने इसे कत्ल किया। अल्लाह के नबी मेरी इससे कोई दुनियादारी की लड़ाई नहीं थी, दो दो प्यारे बच्चे बिल्कुल मोतियों जैसे दो बच्चे अल्लाह ने इसी औरत से मुझे दिए थे, और ये औरत मेरी बड़ी खिदमत गुजार थी, ये औरत मेरी खिदमत गुजार भी थी, तो ये मेरी खादिमा के तौर पर, मेरी लौंडी के तौर पर बड़ी अच्छी औरत थी। मैंने अपनी नाराजगी की वजह दुनिया की, मेरी कोई मतलब, मेरा कोई मतलब नहीं था, बस आपको बुरा भला कहती है इसलिए मैंने उसे मार दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खातून के खून का भी बदला देने से इनकार कर दिया, कहा ठीक है इसका मामला सही है। इसका मतलब यह हुआ कि नबी अलैहिस्सलाम ने दो दो मामलात में इस मामले को बरकरार रखा कि उसका कत्ल अगर हुआ है तो सही है। तीसरा वाकया अब्दुल्लाह इब्ने अबी सरह, ये एक सहाबी हैं, पहले ही बता दूं ये एक सहाबी हैं, इब्तिदा में इस्लाम कबूल की किया, फिर अल्लाह ताला हिदायत किससे कब छीन ले पता नहीं। इसीलिए भाइयों कभी हिदायत के मामले में अपने आप पे भरोसा ना करो, अल्लाह के सामने हमेशा भीख मांगा करो कि रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना, अल्लाह हिदायत का रास्ता दिखाने के बाद हमें गुमराह ना कर। सहाबी थे, शैतान ने कुछ बहकाया, मुर्तद हो गए, मुर्तद हो गए और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर बैठे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतह मक्का के लिए जब पहुंचे, मक्का भाग गए, मदीना छोड़कर मक्का भाग गए, अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी कर बैठे थे। ये हजरत उस्मान इब्ने अफ़ान के रजाई भाई थे। हुआ ये कि अल्लाह के नबी जब मक्का में दाखिल हुए तो आपने कहा सारे मक्के वालों को अमन अमान है, लेकिन कुछ गिने चुने नाम आपने बताए, ये कहीं नहीं मिले जिनका हुक्म कत्ल ही है, और उनमें अब्दुल्लाह इब्ने अबी सरह का भी नाम था, इनका भी नाम था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान के बाद हजरत उस्मान इब्ने अफ़ान के पास चुपके से आकर इन्होंने पनाह ले ली, और पनाह लेने के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आए, आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे तौबा करना चाहे, इस्लाम कबूल करना चाह रहे, एक मरतबा कहा अल्लाह के नबी ने नजर फेर ली, दूसरी मरतबा आगे बढ़कर बयत करना चाहे अल्लाह के नबी ने नजर फेर ली, तीसरी मरतबा आगे बढ़ना चाहे अल्लाह के नबी ने नजर फेर ली, और फिर जब चौथी मरतबा आए तो अल्लाह के नबी ने इकरार बयत कबूल कर ली। उसके बाद अल्लाह के नबी ने कहा कि अल्लाह के बंदो जब तुमने देखा ये वो आदमी है जिसे मैंने कत्ल कर देने का हुक्म दिया था, और मेरी मजलिस में आने के बाद मैं उसकी बयत कबूल नहीं कर रहा हूं, तुम्हें से कोई आदमी उठकर उसको कत्ल क्यों नहीं कर दिया, तुम्हें से कोई उठकर उसको कत्ल क्यों नहीं कर दिया। साहबा ने कहा अल्लाह के नबी हमने सोचा आपके हाथ पे बयत करने के लिए आए, आप कहां कत्ल करेंगे, लेकिन अल्लाह ताला जिसे रखे जिसे बचाना चाहे, यही होता है। जब अल्लाह के नबी ने बयत कबूल कर ली तो इस्लाम को या उन्होंने फिर से कबूल किया, उनका ये गुनाह पिछला अल्लाह ताला ने मुआफ कर दिया। इस्लाम कबूल कर लेने के बाद अल्लाह ताला के पास वो काबिल माफी करार पाए। और आपको बताऊं अब्दुल्लाह इब्ने अबी सरह की सीरत पढ़ के देखे, बाद के दौर में मुसलमानों के बहुत बड़े फातह, बहुत बड़े जनरल, मुसलमानों के बहुत बड़े कमांडर बनकर बड़े लंबे लंबे इलाके इन्होंने फतह करके इस्लामी हुकूमत में शामिल किए। इसलिए भाइयों एक बात याद रखो, यहां एक तो ये समझ में आना चाहिए कि अल्लाह के नबी ने इनके बारे में क्या कहा, ये मुर्तद हो गए थे और अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी की थी, तो आपने क्या पूछा, अगर इसे कत्ल कर दिए होते तो अच्छा होता। इसका मतलब यह हुआ कि गुस्ताख अगर गैर मुस्लिम भी होगा तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत की नजर में वो काबिल कत्ल है, वो नाकाबिल माफी, उसको कत्ल होना चाहिए। अब यहां कुछ लोग इस मामले में नई नई बातें करते हैं। एक बात कुछ लोग ये करते हैं, कहते हैं कि भाई अल्लाह को गाली दे तो उसकी सजा कत्ल नहीं, नबी को गाली दे तो उसकी सजा कत्ल है, कुछ लोग ये सवाल करते हैं। और कुछ लोग जुमला ये कहते हैं कि देखो
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में कभी अपनी जात के लिए बदला नहीं लिया, हम क्या उनके लिए बदला लेंगे? नबी ने अपनी जात के लिए कभी बदला नहीं लिया, हम क्या उनके लिए बदला लेंगे? देखो भाइयों, एक बहुत सीधी सी बात, शरीयत का एक ज़ाबिता याद रखो। जब इस्लामी शरीयत में कोई हुक्म आ जाता है, वो हुक्म वाज़ह तौर पे सामने खुला हुआ है, उसके मुकाबले में अपनी अक्ल चलाना ये मोमिनों का शेवा नहीं। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाज़ह मसला आ गया कि उसका हुक्म कत्ल है, तो इसके मुकाबले में अपनी अकल चलाना कि अल्लाह को बुरा कहे तो सजा नहीं, इसके लिए कहे तो सजा है, इसका जवाब क्या होगा? वो अल्लाह ताला है, अल्लाह ताला ने अल्लाह को बुरा भला कहने वाले को सजा नहीं रखी है कत्ल की, लेकिन नबी को बुरा भला कहने वाले की सजा कत्ल रखी है। जब अल्लाह ने रखा है तो फिर वो सजा होगी। हम ये नहीं देखेंगे, मुआजना अपनी तरफ से नहीं करेंगे, अपने अक्ल पे नहीं तोलेंगे, हम ये कहेंगे कि अल्लाह ताला ने जो मामला तय किया उसे हम नाफिज करें। दूसरी बात ये याद रखो, इस्लाम के बारे में ये कहना कि अल्लाह के नबी ने अपनी जात के लिए कभी बदला नहीं लिया, तो इसका कुछ लोग ये मतलब समझते हैं अल्लाह के नबी ने सिर्फ मुआफ ही मुआफ किया है। नहीं, याद रखो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतवाजिन फैसले किया करते थे। देखो, मुआफी उनको की जाती है जो सरकश नहीं होते, और जो सरकश होते, सरकशों को मुआफी देना जो होता है वो और ज्यादा उनको सरकश बनाता है। कुछ लोगों को मुआफी देने से उनकी भलाई होती है, वो तौबा करते हैं, वो सुधरते हैं, ऐसों को मुआफ करते हैं, अल्लाह के नबी यही कर। लेकिन कुछ सरकश ऐसे होते हैं कि जिनकी सरकशी का इलाज मुआफी नहीं होती, और अल्लाह के नबी ने अपनी जिंदगी में यही मामला इख्तियार किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में जो तीन वाकियात मैंने बताए, इन तीनों वाकियात में आप देखो कि अल्लाह के नबी ने उसे बरकरार रखा और ये कहा कि इनकी सजा ये बरहक है। और दूसरी बात, बड़ी अहम बात मैं आपको बोलूं, बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम को बुरा भला कहना और उसकी सजा में कत्ल किया जाना को या नबी की जात के लिए बदला लेना है, नबी की शख्सियत के लिए बदला लेने वाली बात, उनकी अपनी जात के लिए बदला लेने वाली बात है। नहीं भाइयों, ये बात समझो आप, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत का मामला नबी की हैसियत से बहुत बड़ा है। देखो, आज आप मेरी बात सुन रहे हैं, क्यों सुन रहे मालूम है? कहीं ना कहीं आपके दिल में हमें उलमा के नाम पर, मैं अपनी नहीं कह रहा हूं, उलमा की बात कर रहा हूं, सब उलमा के नाम पर आपके दिलों में दीन की वजह से हमारा एक एहतराम है, एक आलिम समझकर आप इज्जत देते हैं, इसीलिए आप इतनी तरह बैठे हैं, वरना आज कौन किसी की बैठ कर सुनता है? औलाद आज इतनी नाफरमान है, अपने बाप के सामने बैठ कर नहीं सुनती। आप हमारी क्यों सुन रहे हैं? इसलिए कि आपको ये तवक्को है, ये उम्मीद है कि ये सारे बैठे हुए उलमा हैं, इन वाले पढ़े लिखे कुछ बातें सिखाएंगे बताएंगे जिससे सीख कर हमारी दुनिया सुधारेंगे, आप इसीलिए ना तो बैठे। मान लो अगर हमारी इज्जत नहीं होगी तो फिर क्या हमारी कोई बात आप सुनेंगे? या अगर सुन भी लेंगे तो क्या उस बात का कोई वजन आपके दिल में होगा? इसीलिए याद रखो भाइयों, अंबिया की तौहीन करने वाला दरअसल अल्लाह ताला ने जो हिदायत का जो मरकज मुतय्यन किया, उस मरकज ही को गिरा देता है, और अल्लाह की नजर में यह बहुत बड़ा जुर्म है। नबी की शख्सियत इतनी मोहतरम है कि जब जिक्र हो तो एहतराम से हो, और कोई ऐरा वैरा नत्थू खैरा नहीं, वक्त का बड़ा भी हो तो अल्लाह की हिदायत का ये जो जरिया ये मरकज है, इसके सामने आजीज रहे, इसके सामने झुका रहे। अगर कोई आदमी नबी के साथ मामला करता है गुस्ताखी का, तो फिर ये मामला एक शख्सी मामला सिर्फ नहीं, ये नबी की गुस्ताखी का मामला है इस्लाम की नजर में। हालांकि खुद नबी की शख्सियत खुद इतनी प्यारी है कि अगर नबी की शख्सियत को भी अगर आप देखें तो भी जुर्म बड़ा है। देखिए, बाजार में आप दो लोगों को लड़ते हुए देखें, एक आदमी दूसरे को गाली दे दे तो रोज का मामला है उनका, ये उसे गाली देता है, वो उसे गाली देता है। लेकिन आपके सामने किसी इज्जतदार शरीफ मुअज्जज वाकई मानों में शरीफ आदमी को कोई बाजारी आदमी गाली दे दे, आप लड़ पड़ते हैं। क्यों लड़ते हैं? आपको लगता है ठीक है, हम तुम ठीक है, वो तो इज्जतदार आदमी, उसकी इज्जत करो, उसकी इज्जत को उसको बुरा भला कहते हो? ये इंसानी फितरत है, ये शराबत वो बर्दाश्त नहीं कर सकता कि किसी शरीफ इज्जतदार आदमी पर कोई बात करे। नबी तो इन तमाम शख्सियतों से बहुत ऊंची शख्सियत है। नबी की सीरत पढ़ लोगे तो उनके हक में होने वाली गुस्ताखी का दर्द तुम महसूस करोगे। इस्लाम की नजर में ये मामला शख्सी नहीं। इसलिए जो लोग ये कहते हैं कि अगर गुस्ताखे रसूल की सजा कत्ल है, ये दुनिया के सामने बोलेंगे, दुनिया कहेगी एक आदमी की शान में गुस्ताखी पे इतनी बड़ी सजा, और एक आदमी की शान में गुस्ताखे नहीं।
इंसानों की जिंदगी का जो मकसद हिदायत का सामान है, उस हिदायत का जो मरकज है, उसके साथ खिलवाड़ इस्लाम की नजर में इतना बड़ा जुर्म है कि इसकी सजा कत्ल से कम नहीं हो सकती इस्लाम की नजर। ये समझो ये कोई जातियात का मामला नहीं है सिर्फ, हालांकि नबी की शख्सियत ऐसी है कि सिर्फ नबी की शख्सियत को भी अगर तकलीफ पहुंचाई जाए तो इंतहाई संगीन जुर्म है अपनी जगह पे। लेकिन लोग इसे सिर्फ जाती ना समझिए, नबी की गुस्ताखी का मामला है भाइयों। इसीलिए इस्लाम की नजर में जो आदमी नबी का गुस्ताख हो उसकी सजा इस्लाम की नजर में कत्ल है। लेकिन यहां एक दो बातें और मैं जिक्र कर दूं। देखिए पहली बात तो आपको यह मालूम होनी चाहिए कि इस्लाम की बहुत सारी सजाएं इस्लाम ने मुकर्रर की, लेकिन इन सजाओं को नाफिज करने का एक ज़ाबिता एक तरीका इस्लाम ने रखा। जैसे इस्लाम ने एक बात कही है, आप जानते हैं शादीशुदा आदमी जिना करे संसार किया जाएगा, पत्थरों से मार के कत्ल किया जाएगा। गैर शादीशुदा आदमी जिना कर ले कोड़े लगाए जाएंगे, शराब पिए कोड़े लगाए जाएंगे, आदमी अगर किसी को ना कत्ल कर दे किसासों से कत्ल किया जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि इन सजाओं को नाफिज कौन करेगा? हर आदमी दूसरे का कत्ल करना शुरू कर दे, हर लोग हर खानदान के लोग अपने अपने तौर पर हुदूद को नाफिज करना शुरू कर दे। इस्लामी शरीयत यह कहती है कि इन हुदूद के नाफिज करने का जो मुआमला है यह मुआमला अल्लाह तबारक व तआला ने हुकूमत और जिम्मेदार जो हजरात है उनके हवाले किया। इसके लिए ताकत चाहिए, इख्तियार चाहिए, इख्तियार चाहिए। अब जहां मुसलमान इख्तियार नहीं रखते, इख्तियार नहीं रखते, जैसे ये मुल्क है, या इस्लाम ये कहता है कि आपको कानून अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए, वो मुस्तहिक कत्ल है लेकिन बसा औकात बस दूसरी वजूहात से अपने हाथ में कानून नहीं लेना चाहिए, कानून अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए। कैसे? देखिए अल्लाह के नबी की जिंदगी में ऐसा हुआ है, इस मामले में नहीं, गुस्ताखी के मामले में, लेकिन दूसरे मामले में कुछ लोग कत्ल के मुस्तहिक थे, लेकिन अल्लाह के नबी ने बाज मसलहतों की वजह से कत्ल करने से रुकने का हुक्म दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये वाकियात मुतअद्दिद आए, सहाबा ने बाज के बारे में पूछा, अल्लाह के नबी इजाजत दीजिए इनकी गर्दन उड़ा दूंगा, अल्लाह के नबी ने कहा कि नहीं मत कत्ल करो इनको, इसलिए नहीं कि वो मुस्तहिक नहीं है। कहा मैं ये नहीं चाहता कि दुनिया वाले ये बोले कि मोहम्मद यक्तुलु असहाबा, मोहम्मद अपने साथियों का कत्ल खुद कर रहा है, बदनामी मुसलमानों की इस्लाम की होगी, इसलिए मत करो। बस औकात ऐसा होता है कि एक आदमी मुस्तहिक है सजा का, लेकिन उस सजा को नाफिज नहीं किया जा सकता कुछ रुकावटों की वजह से। आज ये बात हम और आपको समझना चाहिए कि मसला जब हम लेते पूरा मसला शरीयत से नहीं, पूरा मसला हम शरीयत से नहीं। अब सवाल ये पैदा होता है कि गुस्ताखी पे गुस्ताखी, गुस्ताखी पे गुस्ताखी, बदज़बानी पे बदज़बानी, नऊज़ु बिल्लाह। हम अपने माँ बाप के हक में जो बर्दाश्त नहीं करते वो नबी के बारे में कहा जा रहा है। आप यकीन करें कि एक मुसलमान के लिए इंतहाई नाकाबिले बर्दाश्त। ऐसी सूरत में हमें क्या करना चाहिए? मेरे उनवान का जो दूसरा असल हिस्सा, ऐसी सूरत में हमें क्या करना चाहिए? भाइयों देखो, इस्लाम हम और आपको एक तरीका यह सिखाता है कि देखो जितनी ताकत इस्तेदाद तुम्हारे पास है तुम्हें अल्लाह ताला के पास उतनी ही की पूछ होगी। आप अगर इख्तियार रखते इख्तियार वाले हैं और ऐसे जालिमों की पकड़ नहीं करते, उनको सजा नहीं देते, अल्लाह के पास जवाब दे होंगे। लेकिन अगर ऐसा हुआ कि आपके पास इख्तियार नहीं इख्तियार नहीं, इसलिए ऐसे जालिमों पर आप उनकी सजा नाफिज नहीं कर पा रहे, अल्लाह ताला के पास आपकी पकड़ नहीं होगी, आपका सवाल आपकी इस्तेदाद के मुताबिक होगा। अब यहां क्या होगा? देखिए दो बातें सच्ची, अल्लाह के नबी की सीरत में ऐसी कुछ मिसालें मिलती हैं, कुरान में अल्लाह ताला ने यह बात कही है। कई बार ऐसा होता है, कई मरतबा ऐसे होता है कि अल्लाह के नबी का गुस्ताख गुस्ताखी कर जाता है, लेकिन समाज में मुसलमान इतने इख्तियार नहीं रखते कि उसकी पकड़ कर सके। ऐसी सूरत में अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी का बदला खुद ले लेता है, अल्लाह ताला अपने नबी का बदला खुद ले लेता। अल्लाह ने कहा इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ईन, ऐ नबी ये मजाक उड़ाने वाले जितने हैं मक्का के, जितने मुशरिक या मक्का के जितने सरकश जो आपका मजाक उड़ाते हैं, आपके गुस्ताख बनते हैं, हम आपकी तरफ से काफी हो जाएंगे। अल्लाह ने तसल्ली दे दी, आप मुतमईन रहिए। आप देखें अल्लाह तबारक व तआला फिर कैसे कैसे सजा देता है। बैहकी की रिवायत है, अबू लहब का एक बेटा था, अबू लहब तो आप जानते हैं, अबू लहब का बेटा था, उतैबा नाम था उसका, उतैबा नाम था उसका। अबू लहब के इस बेटे के साथ मामला ये हुआ कि इसने अल्लाह के नबी को गालियां दी, बुरा भला कहा।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाहुम्मा सल्लित अलैहि कल्बम मिन किलाबिक, अल्लाह ताला तेरे कुत्तों में से एक कुत्ता, कुत्ता कहते हैं अरबी जबान में, ये लफ्ज जख्मी, जख्म करने वाला, जख्म लगाने वाला, कुत्ता भी हो सकता है या कोई भी जानवर जो आदमी को चीर फाड़ दे वो भी मुराद हो सकता है। अरबी जबान में लफ्ज कल्ब के इस्तेमाल में ये माना पाया जाता है। अल्लाह के नबी ने कहा, अल्लाह ताला इस पर तेरे कुत्तों में से एक कुत्ता मुसल्लत कर दे। मुअर्रिखीन ने लिखा है गुस्ताखी कर बैठा, नबी की यह दुआ लग गई। उस आदमी का उदयबा का यह मामला था, सफर में गया, एक जंगल में क्याम हुआ, शेर की धार सुनाई दी, घबरा गया, साथियों से कहने लगा कि देखो मोहम्मद ने मेरे हक में बद्दुआ की है, मैंने गुस्ताखी की तो मुझे सजा के तौर पर यह कहा है, मुझे डर है कि ये जानवर मुझे चीर फाड़ देगा, तुम मेरा ख्याल रखो। काफिले वालों ने क्या किया, बीच में बिठाया, सारा साजो सामान अतराफ लगा दिया, खुद भी अतराफ अकनाफ लेट गए, यकीन दिलाया हम तुम हमारे बीच में हो, हमारे सब के बाद ही जानवर तुम तक पहुंच सकता है, मुतमईन होकर लेट जाओ। ये लेटे रहे, जानवर नहीं शेर आया, रास्ता इन सब को फैलागा। एक तारीखी रिवायत में ये हदीस बयती में नहीं लेकिन तारीख की रिवायत में तफसील ही आई, सूंघता रहा एक एक को, और उतैबा के पास पहुंचा तो उसी को उचक लिया, उठाकर जंगल में चला गया। अल्लाह ताला अपने नबी का बदला लेता है, जब इंसानों के बस में नहीं रहता तो अल्लाह ताला अपने जानवरों के जरिए भी ऐसे जालिमों से बदला लेता है। अल्लामा इब्ने हजर रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब अद-दुरुरुल कामिना में एक वाकया नकल किया है कि एक तातारी के जो है वो ईसाई हो गया, उसके ईसाई हो जाने के बाद उसके दरबार में एक ईसाई जो आलिम था वो अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी करने लगा, अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी करने लगा। तो हुआ क्या, अल्लाह के नबी की शान में वो गुस्ताखी कर रहा, एक कुत्ता बंधा हुआ था, वो बंधा हुआ कुत्ता हुर्राने लगा, अपना अपनी चैन छुड़ाने के लिए जोर लगाने लगा और जरूरत से ज्यादा गैर मामूली हरकत करने लगा। दरबार में मौजूद कुछ लोग, देखो हर कौम में इतने बुरे सब नहीं होते कि सब नबी को गाली दे, उस कौम के लोगों में भी थे, उन्होंने कहा कि देखो तुम ये जो नबी की शान में गुस्ताखी कर रहे हो उसी का नतीजा है कि ये कुत्ता घूर रहा है, इसलिए ये हरकत छोड़ दो, इससे पास आ जाओ। लेकिन शरीर था शरीर, लोगों को आप जितना रोके उनकी शरारत बढ़ती है, और यही हुआ उसके साथ। उसने क्या किया, उसने आगे बढ़कर कहा कि नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा कोई मामला नहीं, बस ये बड़ा जो है नस्ल वाला अच्छी नस्ल का कुत्ता है, मैं जब गुफ्तगू कर रहा हूं मेरे हाथों के इशारे से इसे लग रहा है कि मैं इसको कुछ बुरा भला कह रहा हूं, इसलिए ये गुर्रा रहा है, नबी उबी का कोई मामला नहीं। फिर अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी करने लगा। इब्ने हजर रहमतुल्लाहि अलैहि ने दुरुरुल कामिना में यह वाकया नकल किया और अहले इल्म ने लिखा है कि बज़ाहिर मालूम होता है कि वाकया हकीकी है, वाकईतन हुआ है कि उस कुत्ते ने फिर ऐसा जोर लगाया कि अपनी चैन तुड़वाई और आया लपक कर आकर उसके नरखले को, उसके गले को पकड़ा और उस वक्त तक झिझोड़ता रहा जब तक उस आदमी की जान नहीं चली गई। अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी का बदला ऐसे भी लेता है। आप जानते हैं माजी करीब में 2007 में स्वीडन का एक कार्टूनिस्ट, उसने नबी अलैहिस्सलाम के कार्टून बनाए बेइज्जती की, नबी की तौहीन की, आप सब लोगों ने जो है देखा, दुनिया में बड़ा हंगामा हुआ। अब उसके बाद 2007 से पुलिस प्रोटेक्शन उसे हासिल है, वही बात जो मैंने उतैबा के बारे में बताई, पुलिस प्रोटेक्शन उसे हासिल है, वो कहीं भी जाता है पुलिस के मदद ताल घेरे में जाता है, कई लोगों ने उसे मारने की भी कोशिश की लेकिन कामयाब नहीं हुए। तो अल्लाह ताला ने क्या रास्ता निकाला पता है आपको, अभी अक्टूबर के महीने में एक कार हादिसा, उसकी कार एक लारी से टकरा गई और ऐसी आग भड़की कि जो अतराफो अकनाव के लोग थे सारे लोग जोर लगा बैठे लेकिन ना उसको बचा सके ना उसके साथ के जो मुहाफिजीन थे उनको बचा सके, वो अपनी पुलिस समेत जलकर हलाक और बर्बाद हो गया। मेरे भाइयों हम अपनी इस्तेताद पर कोशिश करेंगे और कोशिश करने के बाद हम उसका मामला अल्लाह ताला पे छोड़ देंगे, जितने भी गुस्ताख हैं उनका मामला अल्लाह पे छोड़ देंगे हमारी इस्तेताद के बाद, लेकिन जो हमारी इस्तेताद और ताकत में है उसमें कोई कमी हम नहीं करेंगे, और वो कमी अगर रह जाती है हमारे लिए बड़ी महरूमी की बात है। हम अपनी कोशिश करेंगे और उसके बाद ये मामला अल्लाह ताला पे छोड़ देंगे, अल्लाह ताला अपने नबी के लिए काफी होगा और अल्लाह ताला दुनिया के सामने इनको नमूने इबरत बनाएगा। और आप देखना, मैं आपको बताऊं अभी जो वाकया इसका हुआ, इस मलून का मामला, नालायक का जो मामला हुआ उसका क्या हुआ पता है आपको, देखिए
सारे मुसलमानों में मुझे ताज्जुब हुआ। मैं समझा ये बात सिर्फ उलमा के जहन में आएगी, लेकिन मैं तीन दिन चार दिन से देख रहा हूं किस आम आदमी से इस मौजू पे बात होती, आम आदमी भी खुश है, उसे भी इतनी समझ में आ गई। कहा आगाज सहाबा की गुस्ताखी से किया, अल्लाह ने उसके दिल को फेरा नबी की गुस्ताखी किया, और नबी की जब गुस्ताखी किया तो वैसे ही निकल गया था, लेकिन अल्लाह ताला ने दुनिया के सामने नमूने इबरत बना लिया। वो अपनी जान, उसकी जान की कीमत नहीं रह गई थी, अल्लाह ने उसके ईमान की भी कोई कीमत नहीं रखी, वो मुर्तद काफिर बनकर चला गया। और आप ये मत समझे जिनके पास गया है वहां भी उसकी बहुत इज्जत हो रही है, नहीं। आप अगर बारीकी से देखें उसके बारे में लोग ये सवाल कर रहे हैं तुम हिंदू बने हो तो क्या हिंदू मत में तुम सच्चे हो या मुसलमानों से डर कर इधर आए हो, रोबी का गधा न घर का न घाट का। आप यकीन करो ये कोई मामूली मामला नहीं है। और आप देखोगे अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ये नज्म होगा, अल्लाह ताला की तरफ से ये इंतजाम होगा। आप देखोगे कि दुनिया के अंदर ऐसे लोग जल्द या बदेर अल्लाह तबारक व तआला इनको नमूने इबरत बनाकर छोड़ेगा। भाइयों मुझे 45 मिनट का वक्त दिया गया था जो वक्त खत्म हो गया, 5 मिनट से और लूंगा, कुछ जरूरी बातें इस सिलसिले में आपके सामने कहनी है। भाइयों पहली बात तो मैं ये कहूंगा, देखो हमारे और आपके समाज में एक बहुत बड़ी गलती, वो गलती क्या है, हम में के 90% भाई ये गलती करते हैं, वो क्या है, अल्लाह के नबी के बारे में जब कभी कोई कार्टून बनता है, जब कभी कोई अपनी बदजबानी करता है, गैरों से ज्यादा मुसलमान खुद उसे फैलाता है। आप इस मसले को समझें, ये बड़ा अहम मामला है, मेरे मौजू का सबसे अहम पहलू यही है। असल में सबसे पहला मसला हम और आपको ये समझना चाहिए कि गैरों से ज्यादा हम फैलाते हैं, नीयत हमारी क्या है। हम कहते हैं मालूम होना चाहिए, पूरे लोगों को मालूम होना चाहिए, और नीचे लिखता है आदमी जहां तक शेयर कर सकते हो शेयर करो। वो क्या करना चाहता है, सबको बताना चाहता है अल्लाह के नबी की शान में गुस्ताखी हुई, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। भाइयों ये जुर्म इतना बड़ा जुर्म है, जहां देखो वहीं दफन करो, वहीं खत्म करो। आज आप यकीन करो ये आज एक स्ट्रेटेजी बन गई है, किसी को भी हाईलाइट होना है, नुमाया होना है, दो चार जुमले कह देता है, उसे मालूम है कि बाकी काम मुसलमान कर देगा, बाकी काम मुसलमान कर देगा, ये उसे पता है, इसीलिए वो ऐसी हरकतें करते हैं। ऐसी सूरत में हमारा और आपका तर्ज अमल क्या होना चाहिए। भाइयों किसी के बारे में भी सुनते हो ये भी गवारा मत करो कि मैं सुनकर देखूं कि उसने क्या कहा है, ये मैं बता रहा हूं आपको, समझें आप। आप ये भी कोशिश मत करो कि मैं देखूंगा कि उसने क्या कहा है, सुनूंगा मैं कि उसने क्या कहा है, मैं देखूंगा कि उसने जो है क्या कहा है, ये गलती कभी मत करो। मैं उसकी एक मिसाल देता हूं आपको, अल्लाह आप सबकी हिफाजत फरमाए, आपके आल औलाद की हिफाजत फरमाए। मान ले कि अल्लाह ना करे आप में हम में किसी के घर में किसी के घर वालों के साथ ज्यादती हो गई, आप बस्ती वालों को बताना चाहते हैं मेरे साथ ज्यादती हुई है, तो उस ज्यादती का कोई वीडियो कोई फोटो सारी दुनिया में फैलाएंगे आप जरा सोचो तो, आप फैलाएंगे, आप चाहेंगे कि यह मसला दफन हो जाए, जो गई इज्जत हो तो गई, और बाजार में वो छालना नहीं चाहता। आज मुसलमान को यह समझना चाहिए इस किस्म का कोई कार्टून कोई मसला आए आप हर किस उसे न फैलाए। नहीं फैलाने का मतलब यह नहीं कि उसके खिलाफ कार्रवाई ना करें, कार्रवाई करनी पड़ेगी, उसका तरीका मैं आपको बता, लेकिन पहला काम यह होना चाहिए कि आप उसे देख लें। और सारे नौजवान मैं देखना चाहता हूं उसने क्या कार्टून बनाया। भाइयों कैसे आंखें लाते हो जिन आंखों से तुम देख पाते हो, कैसे आप देख पाते हो, एक आदमी नबी की शान में गुस्ताखी करता है तुम्हारे कान कैसे सुन पाते हैं उसको। तुम्हारे ईमान का तकाजा यह है कि दफन करो उसे वहीं, खत्म करो उसे वहीं, नहीं आगे बढ़ना चाहिए वो मामला। आपको मैं बताऊं ये मामला बड़ा अहम है कि हम और आप इस मसले को समझे, सबसे पहले उसे फैलाने से बचे। और दूसरे नंबर पे मैं कहूं हमारे यहां समाज में आम तौर पे होता यह है कि फौरन जो है प्रोटेस्ट के लिए निकलते, एहतजाज के लिए निकलते। देखो एक जमाना था प्रोटेस्ट का मतलब ये होता था कि हमारे प्रोटेस्ट दबाव बनता था, दबाव के बाद उसके खिलाफ कार्रवाई होती थी, उसे सजा मिलती थी। मैं आपको बताऊं पिछले 20 साल में आप बताओ किसी एक गुस्ताखे रसूल को हिंदुस्तान में आप सजा दिलाने में कामयाब हुए, सजा दिलाने में कामयाब हुए। बड़े दबाव के बाद केस रजिस्टर होता है, चंद दिन के बाद बेल मिल जाती है, उसका नुकसान है नहीं वो फायदे में आप याद रखना। आज आपको मैं बताना चाहता हूं एक स्ट्रेटेजी बन गई है, ये पॉलिटिकल कैरियर बनाने के लिए एक स्ट्रेटेजी बन गई है,
या अपनी दुनिया बनाने के लिए एक स्ट्रैटेजी बन गई है, वो क्या करते हैं, नबी की शान में गुस्ताखी कर देते हैं, मुसलमान पूरी दुनिया में उसके ताल्लुक से एहतजाज करके उसे मशहूर कर देते हैं। ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, एक महीना जेल में बैठना पड़ेगा, एक महीना जेल में बैठना पड़ेगा। कैरियर बिल्डिंग है ये उनके लिए, कैरियर बनता है उनका। आप समझिए इस मसले को, ये जो हो रहा है इस वक्त मुल्क के अंदर, इसे समझिए आप, वो कैरियर बन रहा है उनका। और जैसे ही वो जेल से बाहर निकले, ऐसे जालिम भी हैं, हाथों हाथ लेते, उसे गले में हार पहनाते, एरिए का मोहल्ले का जैसी हैसियत वैसा उसे पॉलिटिक्स में उसे मुकाम देने लगते हैं। सवाल ये है कि क्या हम यहां सिर्फ जज्बात से बात करेंगे, क्या ये इसका मतलब नहीं कि हम बता रहे हैं कि नबी, हमारे नबी तुम्हारे कैरियर का पद के सीढ़ी बन सकते हैं, तुम चाहे तो इस्तेमाल करो। नहीं भाइयों, हमें इस मामले पे सोचना पड़ेगा। ये दोनों बातें बड़ी अहम है। एक तो ऐसी कोई खबर फैलाओ नहीं, देखो नहीं, किसी और को बताओ नहीं, दफन करो। और दूसरा ये कि ऐसे किसी मसले पे वल्लाहु आलम उम्मत के बड़े जो उलमा हैं, जो मुख्तलिफ तंजीमों के जिम्मेदार हैं, वो सोचे इस मसले पर। हमें तो ये समझ में आता है कि ये एहतजाजात वाली पॉलिसी से इस मामले पे कंट्रोल नहीं हो रहा है, इसमें नुकसान ज्यादा हो रहा है, फायदा नहीं हो रहा है, करना क्या चाहिए। ये भी तो है ना कि ये भी नहीं वो भी नहीं, करना क्या चाहिए भाइयों। बहुत आसान सा मसला ये है कि देखो, कलम की मार लाठी की मार से ज्यादा सख्त होती है। कलम की जो मार होती है ना, वो लाठी की मार से ज्यादा सख्त होती है। ऐसे लोगों को मशहूर मत करो, अल्लाह ना करे आपकी गली मोहल्ले में किसी ने ऐसी हरकत कर दी, सब जमा होकर घर के पास जमघटा मत लगाओ, ले जाओ वो सारी चीजें, अच्छे वकील को पकड़ो, केस दर्ज करो, अंदर करवाओ। और अंदर करवाने के बाद हमारे लोग बहुत बेवकूफियां करते हैं, खूब जोर लगाकर डीसी तक जाते हैं, एक मेमोरेंडम देकर मस्त खुश हो गए, दे दिया कर दिया। और बहुत ज्यादा चला तो पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट हो गया, कंप्लेंट कोई सजा है, डीसी के पास मेमोरेंडम कोई सजा है, सजा तो यह है ना कि उसे जुर्म की सजा मिले। और उसका तरीका यह है कि केस करने के बाद केस का मुताबा उस वक्त तक करो, जैसे बोलते हैं ना कि भागते चोर की लंगोट भी मिले तो मत छोड़ो, ऐसा पीछा करो उस आदमी का, हंगामा नहीं, लोगों में चर्चा नहीं, लोगों में उसको आम मत करो, लेकिन जिसने ये जुर्म किया उसको ऐसे जो है करो। आपको मालूम है इस मुल्क के अंदर क्या हुआ, कुछ हमारे सियासी लीडरों ने, मुस्लिम कौम से ताल्लुक रखने वाले, कभी कुछ बयान दे दिया हेट स्पीच के नाम पे, मुल्क के पूरे इलाकों के अंदर मजहबी जज्बात हमारे मजरूह हुए, केस कर दिए गए। आप भी करो, हर शहर में करो ऐसे जालिमों के खिलाफ। लेकिन अब इसमें होता क्या है, देखो मैं बोलूं तो बुरा मत मानो लेकिन तकलीफ होती इसलिए कहता हूं, ऐसे एहतजाजात की बेस पर इलाकाई मुस्लिम लीडर भी अपनी इमेज बिल्ड करना चाहते हैं। यकीन मानो ऐसी सियासत से तुम्हारा जिंदगी और आखिरत का नुकसान ही होगा, ये मामला किसी की सियासत के नहीं। इसलिए एहतजाजात वगैरह सब खत्म करो, हमारा अपना मौकिफ यही है कि ये एहतजाजात मुफीद नहीं साबित हो रहे। आप करो कानून की कार्रवाई, कानूनी कार्रवाई करो, जिसने किया उसके खिलाफ आप कोर्ट में जाओ, बाकायदा केस करो। जाहिर बात है उसके लिए आपको जाना पड़ेगा, तरीका वही हो सकता है पुलिस स्टेशन से जाना पड़े, लेकिन आप अगर पीछे लगेंगे ना तो यह मामला सिर्फ कोर्ट तक ही नहीं जाएगा बल्कि अंजाम तक भी जाएगा। यह असल में करना चाहिए जो मुमकिन है यहां इस मुल्क के अंदर। और दूसरी चीज क्या करनी चाहिए, हाथ उठाकर अल्लाह ताला से भी दुआ करो कि अल्लाह ताला ऐसे जालिमों को हिदायत दे दे, और हिदायत के मुस्तहिक नहीं है तो निशाना इबरत जरूर बना दे, ताकि तेरे नबी की इज्जत और नामूस को कोई इतना हल्के में ना ले सके। मेरे भाइयों, मुझे जो बातें कहनी थी मोटे मोटे अंदाज में मैंने कहने की कोशिश की, जो पैगाम आपको देना चाहता हूं वो ये कि नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत और हमारे नबी अलैहिस्सलाम से ताल्लुक ये हमारे दीनों ईमान का हिस्सा है। मुझसे पहले भी शेर ने वो हदीस सुनाई, वो हदीस सुनाकर मैं अपनी बात खत्म करता हूं। हजरत अनस फरमाते हैं, एक आदमी अल्लाह के नबी के पास आया, पूछने लगा मत अल्लाह के नबी कयामत कब आएगी। अल्लाह के नबी उसे कयामत का वक्त बताने के बजाय उसको एहसास दिलाने के लिए पूछते, मादा अददल्लाह, तैयारी क्या की है, बड़ी कयामत के बारे में पूछ रहे हो, तैयारी क्या की है। वो आदमी चुप हो गया थोड़ी देर, उसके बाद उसने कहा, अल्लाह के नबी ना बहुत ज्यादा नमाज पढ़ी है, ना बहुत ज्यादा सदका और खैरात किया है, लेकिन एक बात है कि अल्लाह और उसके रसूल से सच्ची मोहब्बत करता हूं। अल्लाह के नबी ने कहा, अंत मा मन अहबबत, अगर ऐसी बात है तो खुश हो जाओ जिससे तुमने मोहब्बत की, तुम्हारा अजर, तुम्हारा साथ भी उन्हीं के साथ होगा इंशाअल्लाह। हजरत अनस इब्ने मालिक कहते हैं, जब हमने ये सुना तो हम खुश हो गए, हम खुश हो गए कि हम अल्लाह के नबी से मोहब्बत करते, हमें यकीन है, हम नमाज, हमारे सदका तो खैरात,
नफिल के दर्जे में ज्यादा कुछ नहीं, फराइज पर बस है, लेकिन ये तो है कि नबी से सच्ची मोहब्बत करते हैं। हजरत अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मैं अल्लाह के रसूल से अबू बकर और उमर से मोहब्बत करता हूं और अल्लाह से उम्मीद रखता हूं कि इसी के बदले अल्लाह मुझे उनका साथ अता करेगा। मेरे भाइयों, इसी मोहब्बत, इसी ईमान के साथ जिंदगी गुजारने की आदत डालो डालो, और जज्बात में आके ऐसी कोई हरकत, ऐसे काम ना करो कि जिससे फायदा होने के बजाय नुकसान हो। नबी अलैहिस्सलाम की इज्जत और नामूस की हिफाजत के बजाय उल्टा लोग दिन ब दिन उन्हीं को नशाना बनाते जाएं, ऐसी कोई हरकत ना होने पाए। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को, ख्वातीन को इन बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए, और जो बातें हम समझते हैं इन बातों पर हमें सही मानों में अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।